सो हाय गाइस, मेरा नाम है साहिल। मैं पिछले 3-4 सालों से कोशिश कर रहा हूँ लिखने की, तो आज मैं कुछ गज़लें सुनाऊंगा और कुछ एक दो शेर सुनाऊंगा। शुरुआत कर रहा हूँ कि कितनी तेज़ रफ्तार बदल रही है, कितनी तेज़ रफ्तार बदल रही है, बचपन से ये रेल चल रही है। कितनी तेज़ रफ्तार बदल रही है, बचपन से ये रेल चल रही है। रोज़ बीच में उतरने को जी करता है, रोज़ बीच में उतरने को जी करता है, रोज़ अगले साल पे बाट टल रही है। रोज़ बीच में उतरने को जी करता है, रोज़ अगले साल पे बाट टल रही है। मैं आज का दिन भी पकड़ नहीं पाया, मैं आज का दिन भी पकड़ नहीं पाया, ज़िंदगी मेरे हाथ से रोज़ फिसल रही है। मैं आज का दिन भी पकड़ नहीं पाया, ज़िंदगी मेरे हाथ से रोज़ फिसल रही है। कितने दिनों से मेरे बाल बिखरे हैं, कितने दिनों से मेरे बाल बिखरे हैं, यानी मुझे अब तुम्हारी कमी खल रही है। कितने दिनों से मेरे बाल बिखरे हैं, यानी मुझे अब तुम्हारी कमी खल रही है। अब से तुम्हें भी मेरी आंखें पढ़नी होंगी, अब से तुम्हें भी मेरी आंखें पढ़नी होंगी, कब से सिर्फ मेरी ही बारी चल रही है। अब से तुम्हें भी मेरी आंखें पढ़नी होंगी, कब से सिर्फ मेरी ही बारी चल रही है। एक दूसरी गजल देखिएगा कि कम होने लगा है हमारे साथ का वक्त, कम होने लगा है हमारे साथ का वक्त, किस पे ज़ाया करते हो हमारे बाद का वक्त। कम होने लगा है हमारे साथ का वक्त, किस पे ज़ाया करते हो हमारे बाद का वक्त। अकेला पड़ जाता हूँ मैं इन ख्यालों के सामने, अकेला पड़ जाता हूँ मैं इन ख्यालों के सामने, बहुत डराता है मुझे रात के बाद का वक्त। अकेला पड़ जाता हूँ मैं इन ख्यालों के सामने, बहुत डराता है मुझे रात के बाद का वक्त। तुम समझो हम दोनों अलग हैं, तुम समझो हम दोनों अलग हैं, तुम्हें बरसात पसंद है मुझे बरसात के बाद का वक्त। तुम समझो हम दोनों अलग हैं, तुम्हें बरसात पसंद है मुझे बरसात के बाद का वक्त। पानी की बूंदों को जाम समझने लगता है, पानी की बूंदों को जाम समझने लगता है, कितना नशे में रहता है बरसात के बाद का वक्त। एक ही गजल और देखिएगा कि आईना बिखर जाने की यही वजह है, आईना बिखर जाने की यही वजह है, जिसने देखा बड़ी देर तक देखा है। आईना बिखर जाने की यही वजह है, जिसने देखा बड़ी देर तक देखा है। अभी और उम्मीद इकट्ठी करनी है मुझे, अभी और उम्मीद इकट्ठी करनी है मुझे, उसे आने में अभी और वक्त लग रहा है। अभी और उम्मीद इकट्ठी करनी है मुझे, उसे आने में अभी और वक्त लग रहा है। इससे पहले भी कहा था तुमसे मोहब्बत है, इससे पहले भी कहा था तुमसे मोहब्बत है, आज फिर कह रहे हैं ये आखिरी मर्तबा है। इससे पहले भी कहा था तुमसे मोहब्बत है, आज फिर कह रहे हैं ये आखिरी मर्तबा है। अब दूर से ही देखना होगा मुझको, अब दूर से ही देखना होगा मुझको, देर से आने वालों की यही सज़ा है। अब दूर से ही देखना होगा मुझको, देर से आने वालों की यही सज़ा है। ये गज़ल उड़े कि खुद को उसकी नज़रों से तो बचा लें हम, खुद को उसकी नज़रों से तो बचा लें हम, मगर फिर ये दिन कैसे निकालें हम। खुद को उसकी नज़रों से तो बचा लें हम, मगर फिर ये दिन कैसे निकालें हम। आंखें कब से एक खूबसूरत मंज़र में कैद हैं, मंज़र से हटें तो कोई रास्ता निकालें हम। आंखें कब से एक खूबसूरत मंज़र में कैद है, मंज़र से हटें तो कोई रास्ता निकालें हम। मेरे कमरे की हालत देखो तो जानो, मेरे कमरे की हालत देखो तो जानो, मुझसे होश नहीं संभाला जाता, तुम्हें कैसे संभालें हम। मेरे कमरे की हालत देखो तो जानो, मुझसे होश नहीं संभाला जाता, तुम्हें कैसे संभालें हम। चारों समत खामोशी का आलम है, चारों समत खामोशी का आलम है, समत का मतलब होता डायरेक्शन, चारों समत खामोशी का आलम है, आंखें हवाओं से ज़्यादा नम है। चारों समत खामोशी का आलम है, आंखें हवाओं से ज़्यादा नम है। कुछ वक्त के लिए बेड़ियाँ खोल दे ज़िंदगी, कुछ वक्त के लिए बेड़ियाँ खोल दे ज़िंदगी, बाहर मेरे मतलब का मौसम है। कुछ वक्त के लिए बेड़ियाँ खोल दे ज़िंदगी, बाहर मेरे मतलब का मौसम है। इतनी ठंडी हवाएं और उसका शहर,
इतनी ठंडी हवाएं और उसका शहर, चलो आजमाते हैं उसकी बाहों में कितना दम है। इतनी ठंडी हवाएं और उसका शहर, चलो आजमाते हैं उसकी बाहों में कितना दम है। एक ही लास्ट गज़ल सुना रहा हूँ कि कितनी धीरे चलने लगते हैं, कितना उतावले हो जाते हैं, कितना धीरे चलने लगते हैं, कितना उतावले हो जाते हैं, सफ़र में अगर हाथ पकड़ ले कोई तो मुसाफिर बावले हो जाते हैं। थैंक यू, थैंक यू।